पास से एक विशाल और दयालु हाथी गुजरा। बच्चों के मन में एक अनोखा ख्याल आया। उन्होंने बर्फ इकट्ठा की और हंसते खेलते हाथी की मजबूत पीठ पर एक चमचमाता बर्फ का घर बना दिया। गांव वाले हैरान होकर देखने लगे, मानो आसमान से कोई जादू उतर आया हो। लेकिन अचानक बर्फीला तूफान आया। हवाएं गरजने लगीं और हाथी की पीठ पर बना घर टूटने लगा। बच्चे डर कर रोने लगे। तभी हाथी ने अपनी लंबी सूंड से बच्चों को धीरे धीरे उठाया और उन्हें पास की गुफा में सुरक्षित पहुंचा दिया। हाथी बाहर खड़ा रहा और अपने मजबूत शरीर से ठंडी हवाओं को रोकता